हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ करेले की ऐसी रेसिपी जिसके आपका करेला खाने का बार बार मन करेगा। इसके लिए क्या करना है कि सबसे पहले हम इस करेले के पतले पतले स्लाइसेस काट लेंगे और उसके बाद हम इसे पानी और नमक में डिप कर देंगे लगभग 10 मिनट के लिए। और उसके बाद हम इसका सारा पानी छान लेंगे और इसमें ऐड करेंगे नमक, हल्दी, लाल मिर्च, हींग, गरम मसाला और 1 चम्मच बेसन, 1 चम्मच सूजी। इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम सौटे करेंगे तवे के ऊपर दोनों तरफ ऑयल लगा के। और ये हमारी बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी करेले की रेसिपी बनके तैयार है।